अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज मैं आपसे अपना लंच रूटीन शेयर करने वाली हूँ। काफ़ी सिस्टर्स ने कहा कि मेरी जो रेसिपीज़ है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड बहुत ही यूनिक है, तो इसी तरह मैं अपने रेसिपीज़ को शेयर करती रहूँ। थैंक यू सो मच मुझे प्यारे प्यारे से कमेंट करने के लिए। आज मैंने सोचा कि अपना जो लंच रूटीन है वो मैं आपसे शेयर करूं, तो कुछ इंटरेस्टिंग आज भी मैं बना रही हूं। तो आज मैं लंच में बना रही हूँ पीनट राइस और ब्रिंजॉल गोज्जू। ब्रिंजॉल गोज्जू जो है इसको विलेज में बोलते हैं, एक्चुअली ये बैगन का भरता ही होता है। मैंने अपने एक वीडियो में बैगन का भरता मैंने अलग तरीके से बताया था, लेकिन आज के वीडियो में कुछ अलग तरीके से मैं बैगन का भरता बना रही हूँ। उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगेगी। मैंने यहाँ पे एग प्लांट लिया है, आप चाहे तो आप ब्रिंजॉल भी जो छोटे छोटे से मिलते हैं वो भी आप ले सकते हैं। फ़िलहाल मेरे पास अब एग प्लांट ही था, तो इसी के साथ मैं अभी काम चलाऊंगी। मैंने यहाँ पे 2 एग प्लांट लिया है। अब मैंने इनको वॉश कर लिया है और इनको मैं क्यूब्स में कट कर लूँगी। आज लंच के लिए मैं काफ़ी देर तक सोचते रही कि मैं आज लंच के लिए क्या बनाऊं। मैं नहीं, हर एक जो हाउसवाइफ होती है वो यही सोचती है कि खाने में क्या बनाया जाए। अब हर रोज़ दाल चावल नॉनवेज ये भी ठीक नहीं रहेगा। अगर ये भी खाएंगे तो बंदा जो है बोर हो जाएगा। अब समझ लो मैंने 4 दिन पहले कुछ चीज़ें बनाई है, ठीक है, कुछ लंच के लिए डिनर के लिए मैंने बनाया है। अब वही सेम चीज़ें मैं अब बना रही हूँ 3 दिन के बाद। तो बच्चे आजकल के बहुत शार्प हो चुके हैं। वो बोलने लगते हैं कि मम्मा हमने तो ये कल ही खाया था, आज हम लोग को नहीं खाना है ये। तो हम मॉमीज और भी कंफ्यूज हो जाती है खाना बनाने के लिए। जब हम एक वाइफ हैं, एक मॉमी हैं, तो हम हमेशा यही सोचकर खाना बनाते हैं कि हस्बैंड को क्या पसंद है, बच्चों को क्या पसंद है, वही चीज़ हम बनाते हैं। लेकिन हम कभी ये नहीं सोचकर बनाते कि हमें क्या पसंद है, अब वो चीज़ हमें बनाना है। क्योंकि मैंने देखा है, मेरे साथ भी हुआ है, मैं भी ऐसे बहुत कम करती हूँ। जो मुझे पसंद है वो मैं बहुत कम बनाती हूँ। आज बिल्कुल उसी तरह जो मेरे हस्बैंड एंड जो मेरे बच्चों को पसंद है वही मैं बना रही हूँ। पीनट राइस जो है बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद है, और इसी के साथ मैं आलू के पराठे भी बनाऊंगी, लेकिन अलग तरीके से मैं बनाऊंगी। और ये जो बैगन का भरता है ये मेरे हस्बैंड को बहुत ही ज़्यादा पसंद है, और कुछ ऐसे ही है हमारा लंच रूटीन। सबसे पहले अलग तरीके से बैगन का जो भरता मैं बना रही हूँ उसके लिए मैंने कढ़ाई में पानी लिया है। पानी लगभग मैंने 4 ग्लास लिया है। अब इस पानी में मैं 2 बैगन जो मैंने क्यूब्स में कट कर लिए हैं वो ऐड करूँगी। इसी के साथ मैं ऐड करूँगी 1 टमाटर जिन्हें मैंने कट्स लगा लिए हैं, और थोड़े से कोरिएंडर लीव्स और 4 से 5 जो है हरी मिर्च ऐड करूँगी। आप हरी मिर्च कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसी पानी में मैंने थोड़ा सा टैमरिन ऐड किया है, और साथ ही साथ मैं थोड़ा सा सॉल्ट भी ऐड कर दूंगी, और इसको बॉईल होने तक अब हमें कुक करना है। आप चाहे तो आप इसको प्रेशर कुक भी कर सकते हैं 1 विजिल आने तक। फ़िलहाल मेरा जो प्रेशर कुकर है वो थोड़ा सा बिज़ी है, मैंने उसमें आलू बॉईल होने के लिए रखा है, इस वजह से मैं कढ़ाई में ही उबाल रही हूँ। और फ़िलहाल मेरा जो राइस है वो बन करके तैयार है, तो मैंने इस राइस को पहले कुक कर लिया है। अब इस राइस को ठंडा होने के लिए मैं रख दूँगी, और जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसी के साथ जो है हम पीनट राइस बनाएंगे। जो चीज़ें हमने उबालने के लिए रखा था अब ये बहुत अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। मैं इसमें जो हरी मिर्च मैंने ऐड किया था उसको मैं निकाल लेती हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पानी हमने ऐड किया था कितना कम हो चुका है। अब इसी पानी के साथ ना हम मैश करते हैं। अब ये बहुत अच्छी तरीके से मैश हो चुके हैं। अब इसमें एक ग्रीन पेस्ट बना करके हमें ऐड करना है, वो आपको मैं बताती हूँ। अब हम एक मसाला रेडी करते हैं जिसे हमें ब्रिंजॉल में ऐड करना है। मैंने कुछ लहसुन के कलियाँ लिए हैं, 1 टीस्पून ज़ीरा लिया है, जो मैंने ग्रीन चिल्लीज़ को बॉईल कर लिया था वो लिया है, और थोड़े से कोरिएंडर लीव्स लिए हैं। अब इन सारी चीज़ें मैं चॉपर में ऐड करूँगी। आप चाहे तो आप ब्लेंडर का भी यूज़ कर सकते हैं।
मेक श्योर करें आप इसको फाइन पेस्ट ना बनाएं, बस हमें इसको फाइनली चॉप ही करना है। हरा मसाला हमने तैयार किया है, इस बैगन में ऐड करना है। मेरी प्रेगनेंसी में ना मैं ऐसे भरता और चटनी बहुत ही ज़्यादा मैं पसंद करती थी। अब जो हरा मसाला हमने तैयार किया था इस भरते के साथ मैंने मिक्स कर लिया है बहुत अच्छी तरीके से। अब तीसरे स्टेप पे आते हैं। अब इसको हम एक तड़का लगाते हैं। इसका जो तड़का है वो भी थोड़ा सा अलग है। मैंने ऑयल गरम कर लिया है। गरम होने के बाद मैंने 1 टीस्पून मस्टर्ड सीड्स, 1 टीस्पून क्यूमिन सीड्स ऐड किया है। जब स्प्लैटर हो गए मैंने इसमें हाफ अनियन ऐड किया है, जिनको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। अब इनको ज़्यादा देर हमें फ्राई नहीं करना है, बस 1 से 2 सेकंड के लिए तक ही हमें अनियंस को चलाना है। अनियंस का जो क्रंचीनेस है वो हमें रखना है इस भरते में। इस तड़के को मैंने भरते में ऐड कर दिया है। अब इसको बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करना है। और ये देखिए हमारा जो विलेज स्टाइल बैगन का भरता है बन करके रेडी हो चुका है। और इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। अगर आप चाहें तो आप इसमें लेमन भी ऐड कर सकते हैं। मुझे थोड़ा सा जो खटास है वो थोड़ा सा कम लगा, तो इस वजह से मैं लेमन भी ऐड कर रही हूँ। अगर आपको सॉल्ट थोड़ा सा कम लगे तो आप यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। अब हमेशा हम क्या करते हैं, जब हमारे घर में बैगन हो तो हम इसका भरता तो बनाते हैं, या तो सांभर बनाते हैं, या दाल में ऐड करते हैं, या इसकी सब्ज़ी बनाते हैं, या कीमा में ऐड करते हैं बैगन को। लेकिन इस तरह से यूनिक तरीके से आप भरता बनाकर भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी होता है। आप इस ब्रिंजॉल गुज्जू को ना आप रागी रोटी या जवार रोटी या होल व्हीट की रोटी या इवन राइस के साथ भी आप इसको खा सकते हैं। अब ये बन करके रेडी हो चुका है। अब मैं इसको साइड पे कर लेती हूँ। अब पीनट राइस की तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले जो है राइस को जो मैंने बॉईल कर लिया था अब वो ठंडा हो चुका है। राइस के लिए अब हमें एक पाउडर बनाना है। तो मैंने यहाँ पर प्लेट में 5 बड़े चम्मच कोकोनट पाउडर लिया है। 5 बड़े चम्मच मैंने पीनट्स लिए हैं। 3 टीस्पून सेसमी सीड्स लिया है। 3 टीस्पून मैंने यहाँ पर तूर की दाल लिया है। आप चाहे तो आप चने की दाल भी ले सकते हैं। और साथ ही साथ मैंने लिया है थोड़े से करी लीव्स, लगभग 2 टीस्पून। अब सबसे पहले मैंने पैन को हीट कर लिया है। इसमें मैंने तूर दाल ऐड किया है। अब तूर दाल को जो है हल्के से हमें ब्राउन करना है। स्टोव का जो फ्लेम है वो मैंने लो पे ही रखा है। जब ये दाल थोड़ा सा कलर चेंज कर देगी मैं इसमें बाकी के भी इंग्रेडिएंट्स डाल दूंगी, जैसे कि इसमें कोकोनट है, ड्राई रेड चिलीज है, पीनट्स है एंड करी लीव्स है। और बस हमें इसे कलर चेंज करने तक रोस्ट करना है। अब देखिए ये कलर चेंज कर चुके हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा हमें इसका पाउडर बनाना है। मैंने क्वांटिटी में थोड़ा सा ज़्यादा लिया है क्योंकि कल जो है लंच में मैं यही दूंगी। आप इस तरह ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर एयर टाइट कंटेनर में भी स्टोर कर सकते हैं। मैं इसी तरह करती हूँ। जब मॉर्निंग जो है मैं बहुत रश में होती हूँ, कभी कभी ऐसा होता है जब मेरी आँख नहीं खुलती है, बहुत लेट से आँख मेरी खुलती है, तो जब लेफ़्ट ओवर जो राइस होता है मैं उसी के साथ ये पीनट राइस में बनाकर अपने हस्बैंड को लंच बॉक्स में दे देती हूँ। ये देखिए मैंने बहुत बारीक सा जो पाउडर है मैंने बना दिया है। अब जितना हमको राइस में लगेगा मैं यूज़ करूँगी और बाकी का जो है एयर टाइट कंटेनर में मैं स्टोर करूँगी। अब बहुत सा इजी स्टेप है। ऑयल हीट होने के बाद इसमें मैंने 1 टीस्पून मस्टर्ड सीड्स, 1 टीस्पून क्यूमिन सीड्स एंड थोड़ा सा जो है असेफेटिडा ऐड किया है यानी हींग। क्यूमिन एंड मस्टर्ड जब स्प्लैटर हो जाएंगे इसमें मैंने थोड़े से जो है लहसुन की कलियाँ और 1 टीस्पून करी लीव्स ऐड किया है। अब आपको कुछ नहीं करना है, जो हमने पफ्ड राइस बनाया था उसको ऐड करना है और जो हमने पीनट का पाउडर बनाया है उसको हम कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर 5 टीस्पून जो है ये पीनट पाउडर राइस में ऐड किया है। इस पीनट पाउडर को राइस के साथ बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करना है।
अब जो ये मैंने राइस बनाया है, ये मैंने राइस कुकर में बनाया है। आप देख सकते हो कि राइस के जो दाने हैं वो कितने खिले खिले हैं। राइस को बनाने से पहले आप आधा घंटा जो है इसको भिगो कर रखें। अगर आप राइस कुकर में नहीं बना रहे हो, अगर आप पॉट में बना रहे हो, तो बस इसमें ना आप थोड़ा सा सॉल्ट एंड थोड़ा सा ऑयल ऐड करके ही जो है राइस को बॉईल करें। जब राइस में हम थोड़ा सा ऑयल ऐड करते हैं ना, तो राइस जो है एक दूसरे से चिपकते नहीं हैं। अब हमारा जो राइस है वो बन करके तैयार हो चुका है। अब हम बच्चों के लिए सॉफ्ट आलू के पराठे बनाना शुरू करते हैं। अब हम सॉफ्ट आलू के पराठे बनाते हैं। तो मैंने लगभग यहाँ पे 4 आलू लिया है। आलू को मैंने पील करके इसको बहुत अच्छी तरीके से मैश कर लिया है। अब थोड़ा सा जो आलू का मिक्सचर है मैंने थोड़ा सा निकाल लिया है, क्योंकि डिनर में मैं इसकी आलू की टिक्की बनाऊंगी। अब इसी सेम बाउल में मैं 2 कप्स ऑफ आटा ऐड करूंगी, थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करूंगी, 1 टीस्पून क्यूमिन सीड्स, 1 टीस्पून टर्मरिक एंड थोड़े से जो है कोरिएंडर लीव्स ऐड करूंगी। आप चाहे तो आप ग्रीन चिलीज भी चॉप करके डाल सकते हैं। फिलहाल मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैं ऐड नहीं करूंगी। अब बस इसमें मैं 2 टीस्पून ऑयल ऐड करूंगी और पानी के साथ में आटा को गूंद लूंगी। आटे को मैंने गूंद लिया है और 10 मिनट के लिए मैंने रेस्ट के लिए रखा है। और मीनवाइल मैं अपना किचन भी साफ कर रही हूँ। अब बस मुझे रोटी ही बनाना है। राइस और जो बैगन का भरता है वो बन करके तैयार है। और मैंने आसिम को थोड़ा सा काम दिया था, उनके एग्ज़ाम्स जो है स्टार्ट होने वाले हैं, तो वही प्रिपरेशन चल रही है। आप देख सकते हो कि मैंने सारी क्लीनिंग्स जो है फिनिश कर ली है और सिर्फ मुझे अब रोटी ही बनाना है। अब जो सारे काम होते हैं वो मैं एक साथ ही कर लेती हूँ, तो इसलिए जो है हमेशा जो मॉमीज जो होती है वो मल्टीटास्किंग ही होती है। पराठे मैंने बना लिए हैं। सिर्फ मैंने 4 ही पराठे बनाए हैं, क्योंकि राइस भी है ना, तो थोड़ा सा जो आटा है वो लेफ़्ट ओवर है, तो मैं इसे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर रही हूँ और इंशाल्लाह सुबह के लिए मैं इसे यूज़ करूँगी। बच्चों को मैंने लंच सर्व कर दिया है और वो बहुत खुशी खुशी से एंजॉय कर रहे हैं। अब बारी जो है हमारी है, तो मैंने अब हस्बैंड का जो प्लेट है वो रेडी कर दिया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आलू का पराठा है, बैगन का भरता है, थोड़ा सा मैंने क्यूकम्बर लिया है और पीनट राइस लिया है। देखा कितना डिलीशियस लग रहा है ना प्लेट। और आप सोच भी रहे होंगे कि ये क्या मैं यूज़ एंड थ्रो प्लेट में मैं सर्व कर रही हूँ। तो जी हाँ, अब मैंने जो सिंक है अपना साफ़ कर लिया है। तो मैं नहीं चाहती कि अब जो सिंक है वो फिर से डर्टी हो। तो वैसे ठंडी भी बहुत ज़्यादा है, अगर मैं बार बार पानी में हाथ डालूँगी तो मैं बीमार हो जाऊँगी। तो इस वजह से जो है मेरे हस्बैंड यूज़ एंड थ्रो के प्लेट्स लेकर आए हैं। आपको पता ही होगा कि घर का जो सारा काम होता है वो मैं ही करती हूँ, मैं ही सब कुछ मैनेज करती हूँ। अगर एक टाइम इन बर्तनों से थोड़ा सा रेस्ट मिल जाए ना, तो आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी खुशी होती है हम लेडीज़ के लिए।
चाय हमारी बन रही है, दोनों बच्चों को मैं यहाँ पर मिल्क दे रही हूँ। वैसे आज जो है फ्रेश मिल्क अवेलेबल नहीं है, तो आज जो है मैं फॉर्मूला मिल्क ही दे रही हूँ। अब आप देखना कि मैं अलीज़ा को किस तरह मैं बॉटल देती हूँ। इस तरह मैं मिल्क की बॉटल में जो है मिल्क तैयार कर लेती हूँ और ये स्ट्रॉ डालकर मैं अलीज़ा को दे देती हूँ। अब मुझे जो है अलीज़ा को बॉटल छुड़ानी है, क्योंकि जब तक बॉटल बच्चे नहीं छोड़ेंगे ना तो उतना जल्दी बात नहीं कर पाएंगे वो। अब जो है 5:40 तक जो है मैंने रेस्ट ही लिया है। अब मुझे फिर से किचन में जाना है, डिनर की तैयारी करनी है। अभी जो टाइम है वो 5:40 PM हो रहा है और सारी जो स्ट्रीट लाइट्स की लाइट्स है वो ऑन हो चुकी है। एक मेरी बहुत प्यारी सी सिस्टर है, उनका नाम है फिरदौस महमी। उन्होंने मुझे वीडियो में अपना नाम लेने के लिए कहा था। अल्लाह आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम आमीन। आई होप आपको मेरा ये लंच से लेकर इवनिंग तक का जो वीडियो है आपको पसंद आया हो। अगर आपको पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर कर सकते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। अपना खूब सारा ख्याल रखना। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।